we will continue with our exercise 8.4, which is the last exercise of the trigonometric chapter for the 10th class. And definitely from this exercise, 6 mark question came in the exam. So in this exercise, we just covered the important questions and easy question, you do it yourself. So first question is that sin A, secant A and tan A, we convert these three terms in the cot A form. जैसा कि हमने पहली exercise में भी किया है, tan A को हमने cot A में change करना है, तो हम इसको simple formula से convert कर सकते हैं. अगर secant A को हमने convert करना है, तो secant को पहले tan के इसमें change करेंगे. हमें पता है secant square A minus tan square A is equal to 1. तो हम secant A को क्या लिख सकते हैं? Under root 1 plus tan square A. So, अगर हम यहाँ लिखेंगे 1 plus tan square A, तो tan को हम फिर से cot की form में change कर सकते हैं. After that, you solve it taking LCM and solve the question. Similarly, sin A को भी हम पहले tan में change करेंगे. After that, cot में change करेंगे. I hope ये question आप कर सकते हैं, क्योंकि हमने previous exercise में भी ऐसा ही question solve किया था. Question number second भी similar है, इसीलिए question number second है जो exercise का, वो भी आप खुद ही solve करके देखिएगा. Question number two में भी हमें क्या है, सारी trigonometry ratio in term of secant A में convert करनी है. That means, जो भी हमारी sin के term है, cos के term है, tan के term है, cosecant के term है, and cot के term है, इन सब को हमने secant में change करना है. For example, cos A opposite है secant A का, that means, ये हमारी एक term solve हो गई. Similarly, हमने tan को secant में, cosecant को secant की form में, cot को and sin को cosecant की form में change करना है. ये हमारा just previous exercise के ही questions हैं. So after that, we go through the question number 3, which is, that is the sin square 63 plus sin square 27 degree upon cos square 17 plus cos square 73 degree. ऐसे ही question हमने exercise 8.3 में भी किया था. तो इसमें क्या है, हमारे पास secant 63 and 27 is the sum of 90. Similarly, 17 and 73 is also the sum of 90. So, हम इसको एक term को हम sin की form में क्या लिख सकते हैं, क्योंकि हमें पता है sin 90 minus theta is equal to cos theta and cos 90 minus theta is equal to sin theta. तो हमारे पास यहाँ square है बस. Sin theta को हम क्या लिखेंगे, first of all cos 90 minus 63 यहाँ square रहेगा, plus as it is sin square 27 upon. Similarly, इधर से हमने एक term change कर दी cos की, तो cos को हम क्या लिख सकते हैं, sin 90 minus 17 degree square हमारा रहेगा, plus cos square 73 degree. तो यहाँ से cos square 90 minus theta, that is the cos square theta, that is the cos square theta क्या है, 90 minus 63, that is the 27 plus sin square 27 upon. Similarly, sin 90 minus theta, that is the cos square theta plus sin square theta. तो हमारे पास इससे हमारे पास आया क्या, कि जो हमारे एंगल्स थे थीटा थीटा वो सेम हो चुके हैं. तो हमारा ये एक ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी हमने पढ़ी थी, cos स्क्वायर थीटा प्लस sin स्क्वायर थीटा इज इक्वल टू 1. सिमिलरली cos स्क्वायर थीटा प्लस sin स्क्वायर थीटा इज इक्वल टू 1. सो आवर आंसर इज 1. आफ्टर दैट क्वेश्चन नंबर 4, after that question number 4,
फर्स्ट पार्ट इज ऑल्सो इजी. 9 सेकेंड स्क्वेयर ए माइनस 9 10 स्क्वेयर ए इज इक्वल टू 9. हमने इसको सॉल्व करना है कि हमारे पास इसका आंसर 9 आएगा या नहीं. हमने करना क्या है, इसमें से कॉमन लेना है 9 और यहाँ से सेकेंड स्क्वेयर ए माइनस 10 स्क्वेयर ए इज इक्वल टू 9 इंटू 1 बिकॉज सेकेंड स्क्वेयर ए माइनस 10 स्क्वेयर ए इज इक्वल टू 1. सो आंसर इज 9. दैट इज द जस्ट जनरल क्वेश्चन. After that, 1 plus 10 theta plus secant theta and 1 plus cot theta minus cosecant theta. ये भी हमारा सिंपल क्वेश्चन है. पहले हम सारी इक्वेशन को साइन और कोस में चेंज करेंगे. दैट इज द tan theta क्या होता है, sin theta over cos theta प्लस सेकेंड क्या होता है, 1 ओवर कोस थीटा. सिमिलरली कोट थीटा क्या होता है, कोस थीटा ओवर साइन थीटा. एंड कोसेकेंड थीटा क्या होता है, 1 ओवर साइन थीटा. आफ्टर दैट वी टेक द एलसीएम एंड सॉल्व द क्वेश्चन इजीली. कोस थीटा प्लस साइन थीटा प्लस 1 ओवर कोस थीटा. सिमिलरली साइन थीटा प्लस कोस थीटा माइनस 1 ओवर साइन थीटा. यहाँ से हमारे पास एक टर्म ये आई ए, इसको हम कंसीडर करेंगे क्योंकि ये टर्म दोनों में कॉमन है. साइन थीटा प्लस कोस थीटा हमने मान लिया ए और 1 को मान लिया बी. तो हमारा ये फॉर्मूला है ए प्लस बी ए माइनस बी, दैट इज द ए स्क्वेयर प्लस बी स्क्वेयर. ए स्क्वेयर माइनस बी स्क्वेयर सॉरी ओवर साइन थीटा एंड कोस थीटा. आफ्टर ओपन द ए प्लस बी का होल स्क्वेयर वी हैव द साइन स्क्वेयर थीटा प्लस कोस स्क्वेयर थीटा प्लस 2 साइन थीटा कोस थीटा माइनस 1 ओवर साइन थीटा कोस थीटा. यहाँ से हमारा साइन स्क्वेयर प्लस कोस स्क्वेयर 1 बन जाएगी. ये टर्म साइन थीटा 1 कैंसल, साइन थीटा कोस थीटा कैंसल, तो हमारा अल्टीमेटली आंसर जो है 2 आ जाएगा. सिमिलरली जो फोर्थ क्वेश्चन का थर्ड एंड फोर्थ पार्ट है वो भी इजीली सॉल्व हो जाएगा. जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो हमारे स्टार्ट होंगे वो क्वेश्चन नंबर 5 से है. जिस क्वेश्चन नंबर 5th दैट इज इम्पोर्टेंट क्वेश्चन एंड केम इन द एग्जाम फॉर द 6 मार्क्स. सो we cover important question of this exercise. First part is the cosecant theta minus cot theta ka square is equal to 1 minus cos theta over 1 plus cos theta. In this type of questions we have the left side and right hand side. So we equal that left hand side equals to the right hand side. So first we take the left hand side term and solve this. कोसेकेंट थीटा हमारे पास क्या होता है, 1 ओवर साइन थीटा. एंड कोट थीटा क्या होता है, कोस थीटा ओवर साइन थीटा पूरे का होल स्क्वायर. इन दिस क्वेश्चन वी सिंप्लीफाई इन द फॉर्म ऑफ साइन एंड कोस बिकॉज हमें आंसर में भी क्या चाहिए, कोस के टर्म में आंसर चाहिए. आफ्टर दैट वी टेक द एलसीएम ऑफ दिस टर्म साइन थीटा होल स्क्वायर. अब हमें क्या देखना है कि हमारे पास 1 माइनस कोस थीटा यहाँ पर भी है और हमें आंसर में भी चाहिए. तो हमें चेंज किसको करना है, साइन थीटा को किस में, 1 प्लस कोस थीटा में. अब हमें एक फॉर्मूला पता है, हमें साइन स्क्वेयर थीटा प्लस कोस स्क्वेयर थीटा इज इक्वल टू 1. सो साइन स्क्वेयर थीटा इज इक्वल टू 1 माइनस कोस स्क्वेयर थीटा. तो हम साइन स्क्वेयर थीटा को क्या लिख सकते हैं इन टर्म्स ऑफ कोस थीटा, दैट इज द 1 माइनस कोस स्क्वेयर थीटा. क्योंकि जो स्क्वेयर है हमारा, एक तो इसका होल स्क्वेयर है और एक इसका अलग से स्क्वेयर है. सो हम साइन स्क्वेयर थीटा को यहाँ पर लिखेंगे 1 माइनस कोस थीटा का स्क्वेयर अलग से और साइन स्क्वेयर थीटा को हम लिखेंगे 1 माइनस कोस स्क्वेयर थीटा. अब हमारे पास ये है, हमारे पास ए स्क्वेयर माइनस बी स्क्वेयर. तो इसको हम ओपन करेंगे, दैट इज द
ए प्लस बी एंड ए माइनस बी। सो हमारे पास जो ए माइनस बी टर्म है ये ऊपर भी है, ये दो बार है, एक कैंसल हो जाएगी, तो हमारे पास ये आएगा वन माइनस कोस थीटा ओवर वन प्लस कोस थीटा, दैट इज इक्वल टू अवर लेफ्ट हैंड साइड। और हमें यही कैलकुलेट करना था। हमने फर्स्ट क्या किया, इसको साइन कोस में सिंप्लीफाई किया एज कोस ए ओवर वन प्लस साइन ए प्लस वन प्लस साइन ए ओवर कोस ए इज इक्वल टू टू सेकेंड ए। क्वेश्चन नंबर फाइव का सेकेंड पार्ट है, कोस ए ओवर वन प्लस साइन ए प्लस वन प्लस साइन ए ओवर कोस ए इज इक्वल टू टू सेकेंड ए। हमें इस टर्म को लेफ्ट हैंड साइड को राइट हैंड साइड के इक्वल प्रूफ करना है सेकेंड के टर्म में। सो फर्स्ट वी टेक द एलसीएम ऑफ दिस पार्ट, कोस थीटा या कोस ए वन प्लस साइन ए आफ्टर एलसीएम दैट इज द कोस स्क्वायर ए प्लस वन प्लस साइन ए का होल स्क्वायर। सो वी पुट द फॉर्मूला ए प्लस बी का होल स्क्वायर दैट इज द ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस टू ए बी ओवर कोस ए वन प्लस साइन ए। सो इन दिस कोस स्क्वायर ए प्लस साइन स्क्वायर ए हमें पता है वन के इक्वल होता है, तो हम इसको वन लिखेंगे कंबाइन करके। ये हमारे पास ऑलरेडी एक वन है और यहाँ पर टू साइन ए ओवर कोस ए एंड वन प्लस साइन ए। सो वन प्लस वन इज इक्वल टू टू प्लस टू साइन ए ओवर कोस ए एंड वन प्लस साइन ए। आफ्टर दैट वी टेक द कॉमन टू एंड वी हैव वन प्लस साइन ए ओवर कोस ए वन प्लस साइन ए। साइन ए साइन ए कैंसिल, दैट इज द टर्म टू ओवर कोस ए। वी नो दैट वन ओवर कोस ए इज इक्वल टू सेकेंड ए, सो वी राइट इट एज टू सेकेंड ए विच इज ऑल्सो इक्वल टू अवर लेफ्ट राइट हैंड साइड। सो दैट इज द सेकेंड पार्ट। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का जो थर्ड पार्ट है वो भी सेकेंड पार्ट की तरह सिमिलर है। हम अब चलेंगे क्वेश्चन नंबर फिफ्थ के फोर्थ पार्ट की तरफ। जो इम्पोर्टेंट है वो मैं सॉल्व कराऊंगी यहाँ बोर्ड पर, और जो सिमिलर क्वेश्चन हैं वो आप खुद से ट्राई करना। That is the fourth part is the one plus secant a over secant a is equal to sin square a over one minus cos a। तो इस क्वेश्चन में भी हमें राइट हैंड साइड एंड लेफ्ट हैंड साइड दी है, हम एक को लेके चलेंगे और दूसरे के इक्वल प्रूफ कर देंगे। फर्स्ट हमने लेफ्ट हैंड साइड लिया, दैट इज द वन प्लस सेकेंड ए ओवर सेकेंड ए। हमें आंसर किस में चाहिए, साइन कोस में, तो हम इसको चेंज करेंगे वन ओवर कोस ए एंड दैट इज ऑल्सो वन ओवर कोस ए। आफ्टर टेकिंग एलसीएम दैट इज द कोस ए प्लस वन ओवर कोस ए इंटू कोस ए ओवर वन। सो दैट इज द कैंसल एंड वी हैव द टर्म वन प्लस कोस ए। बट हमें चाहिए क्या, दिस वन, दैट इज ऑल्सो कॉम्प्लिकेटेड। सो एक तरफ से हमें सॉल्व करके ये मिल गया। सेकेंड पार्ट हम उठाएंगे इसका राइट हैंड साइड, उसको भी सॉल्व करके हमें यही चीज लेके आनी है। दोनों इक्वल हो जाएंगी तो हमारा इस तरह से भी लेफ्ट हैंड साइड राइट हैंड साइड के इक्वल हो जाएगा। अब इसका हम ये तो नहीं बना सकते, लेकिन इस टर्म को हम सिंप्लीफाई करके ये बना सकते हैं। सो साइन स्क्वायर ए ओवर वन माइनस कोस ए। हमें पता है, हमें आंसर कोस में चाहिए,
तो साइन को कोस में कैसे चेंज करेंगे? साइन स्क्वायर ए क्या होता है? 1 माइनस कोस स्क्वायर ए ओवर 1 माइनस कोस ए। अब यहां से ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर, दैट इज द 1 प्लस ए, ए प्लस बी एंड ए माइनस बी ओवर 1 माइनस कोस ए, ये हमारा कैंसल। तो यहाँ से भी हमारे पास यही टर्म बची, 1 प्लस कोस ए, दैट इज द लेफ्ट हैंड साइड इज इक्वल टू राइट हैंड साइड। इसको हमने राइट हैंड साइड को सॉल्व किया तब भी हमारे पास 1 प्लस कोस ए आया, लेफ्ट हैंड साइड को सॉल्व किया तब भी हमारे पास 1 प्लस कोस ए आया। तो इस तरह से हमारा राइट, दैट इज द साइन थीटा माइनस 2 साइन स्क्वायर थीटा ओवर 2 कोस स्क्वायर थीटा माइनस कोस थीटा इज इक्वल टू 10 थीटा। हमने इसके अंदर करना क्या है, ये भी हमारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें हमें साइन कॉमन ले सकते हैं, साइन थीटा, तो यहां से आएगा 1 माइनस 2 साइन थीटा, और इधर से हम कोस थीटा कॉमन ले सकते हैं, तो यहां से आएगा 2 कोस थीटा माइनस 1। तो साइन ओवर कोस हमें आंसर 10 थीटा ही चाहिए था, लेकिन अभी ये जो दो टर्म है हमारी वो एज इट इज है। अब हम इसमें क्या करेंगे, इसमें हम क्या करेंगे, इसको सेम करेंगे, दैट इज साइन थीटा दैट इज कोस थीटा। तो हम इसमें करेंगे साइन थीटा को हम क्या लिख सकते हैं, आई थिंक दैट इज अ क्यूब, क्यूब and that is the square and that is the square, और जो हमारा ये formula होता है 1 minus 2 sin, इस question में एक mistake थी, यहाँ से हमारा cube आएगा, that means जब हम 1 minus 2 sin square theta जो formula होता है वो होता है हमारे पास cos 2 theta का, और सिमिलरली 2 cos square theta minus 1 भी cos 2 theta का फॉर्मूला होता है, ये कैंसिल और हमारे पास आंसर आ गया 10 theta। जो ये दो फॉर्मूले होते हैं 2 cos square theta minus 1 and 1 minus 2 sin square theta, ये दोनों फॉर्मूले हमारे cos 2 theta के होते हैं, तो ये सिमिलर होते हैं, सेम होते हैं, तो हम इसको कैंसिल आउट कर सकते हैं। After that, important question is 8th part. एक तो हमारा जो है 6th part important था, 5th part import 6th और 5th part राइट हैंड साइड एंड लेफ्ट हैंड साइड सॉल्व करनी है, बट इस टर्म में प्रॉब्लम क्या है, इसमें हम एक प्रोसेस यूज करेंगे दैट इज कॉल्ड द रैशनलाइजेशन। इसमें हमने करना क्या है, एक बार तो इस टर्म को हम एज इट इज लिख देंगे, आफ्टर दैट रैशनलाइजेशन में होता क्या है, ये टर्म एज इट इज रहेगी हमारी बट विद द अपोजिट साइन। सो हमारे पास इसको कैलकुलेट करके आएगा a प्लस बी दैट इज द a प्लस बी का होल स्क्वायर, और इधर आएगा a माइनस बी a प्लस बी दैट इज द a स्क्वायर माइनस b स्क्वायर, एंड हमें पता है 1 प्लस साइन ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस 2 साइन ए अपॉन 1 माइनस साइन स्क्वायर ए क्या होता है, कोस स्क्वायर ए, एंड आफ्टर दैट अगर हम देखें 1 ओवर कोस स्क्वायर ए क्या बनेगा हमारे पास, सेकंड स्क्वायर ए
साइन ओवर कोस क्या बनेगा हमारे पास, 10² a प्लस 2 sin a कोस स्क्वायर a क्या बनेगा यहाँ से 2 tan a एंड सेकेंड a, ठीक है। अब हमारा क्वेश्चन तो सेकेंड टेन में आ गया, लेकिन हमें क्या चाहिए, सिर्फ सेकेंड a प्लस टेन a का आई थिंक होल स्क्वायर होगा वहां, a स्क्वायर प्लस b स्क्वायर प्लस 2ab दैट इज द a प्लस b का होल स्क्वायर, हमें यही आंसर चाहिए था। सॉरी, यहां पर हमारा क्या है, अंडर रूट है सारे क्वेश्चन में। सो जब हम अंडर रूट को स्क्वायर से कैंसिल करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा सेकेंड a प्लस 10 a दैट इज इक्वल टू राइट हैंड साइड। इस क्वेश्चन में क्या था, हमें लेफ्ट हैंड साइड लेके चलेंगे। रैशनलाइजेशन एक प्रोसेस है जिसमें हम डिनोमिनेटर को सेम रखेंगे बट विद अपोजिट साइन, यहाँ माइनस है तो यहाँ प्लस है, ठीक है। आफ्टर दैट हमने क्या किया, रैशनलाइजेशन के बाद ये a प्लस बी का होल स्क्वायर ओपन किया, a स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर को हमने cos स्क्वायर थीटा लिख दिया। उसके बाद हमारा इसको 1 ओवर cos² a क्या होता है, फिफ्थ का हमारा एट्थ पार्ट हम करेंगे, साइन a प्लस cosecant a का स्क्वायर प्लस cos a प्लस secant a का स्क्वायर किसके इक्वल प्रूफ करना है, 7 प्लस 10² a प्लस cos² a। दैट मीन्स इसमें भी हम लेफ्ट हैंड साइड को ओपन करेंगे, हमें इसमें टर्म चाहिए टेन और कोट में, हम पहले इसको साइन में ही चेंज करेंगे सारे टर्म को, साइन a प्लस 1 ओवर sin a का होल स्क्वायर प्लस cos a प्लस 1 ओवर cos a होल स्क्वायर। सो एलसीएम लेंगे, दैट इज द साइन स्क्वायर a प्लस 1 ओवर sin² a, और यहाँ पर भी इसका होल स्क्वायर, यहाँ पर भी 1 प्लस cos² a का होल स्क्वायर ओवर cos² a। यहाँ पर कुछ ऐसे टर्म आए हैं, हम इसको राइट हैंड साइड को सॉल्व करेंगे इधर से, तो इसमें हमारे पास क्या आएगा, सॉरी ऐसे नहीं होगा, सो लेट्स नेक्स्ट क्वेश्चन फिफ्थ का एट्थ पार्ट। इसमें हम क्या करेंगे, a प्लस बी का होल स्क्वायर, a प्लस बी का होल स्क्वायर ओपन अप करेंगे, दैट इज द साइन स्क्वायर थीटा प्लस कोसेकेंट स्क्वायर थीटा प्लस 2 sin थीटा, एंड जो कोसेकेंट थीटा आएगा वो हमारा अपोजिट होता है साइन थीटा का, दैट इज कैंसल आउट, एंड सिमिलरली कोस स्क्वायर थीटा प्लस सेकेंड स्क्वायर थीटा प्लस 2 cos थीटा, एंड जो सेकेंड होता है अपोजिट होता है कोस का, दैट इज कैंसल आउट। सो इन दिस इक्वेशन साइन स्क्वायर थीटा प्लस कोस स्क्वायर थीटा इन दोनों टर्म को कंबाइन करके आता है हमारा 1, सिमिलरली दैट इज द 2 एंड 2 and 2 इज द 4, प्लस एक टर्म हमारी बची अभी कोसेकेंट स्क्वायर a प्लस सेकेंड स्क्वायर a। तो हमें क्वेश्चन में आंसर चाहिए 10 कोट में, तो हम क्या करेंगे, इसको हम ओपन अप करेंगे, कोसेकेंट स्क्वायर थीटा होता है 1 प्लस cos² थीटा एंड सेकेंड स्क्वायर थीटा होता है 1 प्लस tan² थीटा। सो 1 and 4 है 1 प्लस cos² थीटा एंड सेकेंड स्क्वायर थीटा होता है 1 प्लस tan² थीटा। सो 1 and 4, 5, 6 and 7 प्लस कोट स्क्वायर थीटा प्लस टेन स्क्वायर थीटा, हमें यही चाहिए थी अपनी राइट हैंड साइड। ओके, आफ्टर दैट क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का
जो आफ्टर दैट क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का जो नाइन्थ पार्ट है सिमिलर है वो भी आप सॉल्व करिएगा, और जो लास्ट पार्ट है टेंथ पार्ट 1 + 10² θ + 1 + cot² θ = 1 - 10a / 1 - cot² whole square = 10² a। इसमें हमें तीन टर्म दी हैं, तो हमने इस टर्म को भी 10² a के इक्वल प्रूफ करना है और इस टर्म को भी 10² a के इक्वल प्रूफ करना है। डिफरेंस यहाँ बस प्लस है, यहाँ माइनस है। हम कोई भी एक, मैं एक करा दूंगी, एक टर्म को हमने इसके इक्वल प्रूफ करना है, आप खुद इस टर्म को इसके इक्वल प्रूफ करेंगे। सो हम इसको लेके चलेंगे 1 + 10² a। हमें 10 में ही आंसर चाहिए तो हम जस्ट इसको 10 की टर्म में ही रखेंगे। आफ्टर दैट हम इसको सॉल्व करेंगे एलसीएम लेके, दैट इज द 10² a + 1/10² a। सो वी हैव द 1 + 10² a / 1 × 10² a एंड 1 + 10² a। सो 1 + 10² a, 1 + 10² a कैंसल आउट, हमारा आंसर क्या आ गया 10² a, दैट इज द लेफ्ट हैंड साइड। तो हमने जस्ट सिंपल क्या किया, इस टर्म को 10 एंड कोट में थी, हमें 10 में आंसर चाहिए, कोट को 10 में चेंज किया, एलसीएम लिया, सॉल्व किया, हमारा आ गया 10² a। सिमिलरली आप भी क्या करेंगे, जस्ट डिफरेंस प्लस माइनस का है, यहाँ पर भी सिमिलर, कोट ए को 10 में चेंज करेंगे, एलसीएम लेंगे, हमारे पास आंसर क्या आ जाएगा 10² a। सो गाइज ये हमारा चैप्टर 8 ट्रिग्नोमेट्री फॉर द 10th क्लास कंप्लीट हुआ। जो इम्पोर्टेंट आफ्टर दैट क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का जो नाइन्थ पार्ट है सिमिलर है वो भी आप सॉल्व करिएगा, और जो लास्ट पार्ट है टेंथ पार्ट 1 + 10² θ + 1 + cot² θ = 1 - 10a / 1 - cot² whole square = 10² a। इसमें हमें तीन टर्म दी हैं, तो हमने इस टर्म को भी 10² a के इक्वल प्रूफ करना है और इस टर्म को भी 10² a के इक्वल प्रूफ करना है। डिफरेंस यहाँ बस प्लस है, यहाँ माइनस है। हम कोई भी एक, मैं एक करा दूंगी, एक टर्म को हमने इसके इक्वल प्रूफ करना है, आप खुद इस टर्म को इसके इक्वल प्रूफ करेंगे। सो हम इसको लेके चलेंगे 1 + 10² a। हमें 10 में ही आंसर चाहिए तो हम जस्ट इसको 10 की टर्म में ही रखेंगे। आफ्टर दैट हम इसको सॉल्व करेंगे एलसीएम लेके, दैट इज द 10² a + 1/10² a। सो वी हैव द 1 + 10² a / 1 × 10² a एंड 1 + 10² a। सो 1 + 10² a, 1 + 10² a कैंसल आउट, हमारा आंसर क्या आ गया 10² a, दैट इज द लेफ्ट हैंड साइड। तो हमने जस्ट सिंपल क्या किया, इस टर्म को 10 एंड कोट में थी, हमें 10 में आंसर चाहिए, कोट को 10 में चेंज किया, एलसीएम लिया, सॉल्व किया, हमारा आ गया 10² a। सिमिलरली आप भी क्या करेंगे, जस्ट डिफरेंस प्लस माइनस का है, यहाँ पर भी सिमिलर, कोट ए को 10 में चेंज करेंगे, एलसीएम लेंगे, हमारे पास आंसर क्या आ जाएगा 10² a। सो गाइज ये हमारा चैप्टर 8 ट्रिग्नोमेट्री फॉर द 10th क्लास कंप्लीट हुआ। जो इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस थे वो मैंने आपको नोट डाउन कराए थे, और 8.4 का जो फिफ्थ क्वेश्चन है दैट इज़ द वेरी वेरी इम्पॉर्टेंट पार्ट, एंड इसके भी जो आगे पार्ट्स हैं वो हमारे जो इम्पॉर्टेंट हैं वो रहेंगे। दैट इज़ द फिफ्थ जो क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट, आफ्टर दैट फोर्थ पार्ट, सिक्स पार्ट एंड एट्थ पार्ट। ये पार्ट इतने इम्पॉर्टेंट हैं कि इनमें से डेफिनेटली एक क्वेश्चन हमारा एग्जाम में आएगा। फर्स्ट पार्ट, फोर्थ पार्ट,
सिक्स्थ पार्ट एंड एट्थ पार्ट।